नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को करता हूँ वेलकम। कल वाली वीडियो का दूसरा पार्ट है जी। ये कल हमने दोनों हब खोले थे, उनको साफ़ करके अब उनको जो है वो दोबारा नई ग्रीस भर के दोबारा से फिट किया जाएगा। सबसे पहले ये रबड़ की सील जाती है गुल्ले के ऊपर और उसके बाद फिर बैरंग आता है। बैरंग के ऊपर सारी ग्रीस भरने के बाद हब में ग्रीस भर के हब को इसके ऊपर फिट किया जाएगा जी। अभी जी हम लोग हब के अंदर ग्रीस भर रहे हैं जी। हाँ जी। और ये पुरानी देखें, तो दिन होंगे ਸਾਡੇ ਘਰ ਜਾਣ ਕੇ ਅਲਮਾਰੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਡੱਬਾ ਗਰੀਸ ਵਾਲਾ ਪਿਆ ਉਹ ਚੁੱਕ ਕੇ ਦੇਣ ਪੁਰਾਣਾ ਹਾਂ ਅਲਮਾਰੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਘਰ ਆਣ ਕੇ ਚੁੱਕ ਦਿੰਦੇ ਸਾਫ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਿੰਟ ਉੱਥੇ ਮਿੰਟ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਿੰਟ और ये जी पुरानी ग्रीस ये हमने नहीं लगाई और ये नई वाली ग्रीस जो है वो हम थप रहे हैं। हमको कैसा कार है संगीत अब तो तनातन हो गया चल गया। अच्छी तरह से बैरंग और गुल्ले को ग्रीस लगाने के बाद अभी दिलशाद भाई जो है वो हब ऊपर चढ़ाने लगे हैं जी। man barang le ha अरे और इधर से दूसरी दूसरी साइड तरह से है। जो है वो बैरंग लगा रहे हैं। लाओ जरा साहब जी तक दे गा उत्ते वजन रखता तो मैं धक्का की तक दे एक मिनट कपड़े इतना पहन नाल ला हब लगाने के बाद दूसरा बैरंग भी फिट हो गया है। अभी चेक नट लगाया जाएगा जी। और ये चेक नट जो है वो अजी तक खुले गिरी का हवा दूजा कस लेना अंदर ही रख चल नवी काई पुरानी ऐसी काटती बात। और ये हमने जो है कप भी भर लिया है नई ग्रीस के साथ। और इधर से सारा काम फाइनल है जी। चेक नट लगा के उसके बाद लॉक भी लगा दिया है। तुम बाज लो मेरे ना चाहते तो बाज लो जो नहीं बचना मुड़ अभी इसके ऊपर कप भी लगाएंगे ताकि इसके अंदर मिट्टी वगैरह ना जाए और ग्रीस जो है वो ख़राब ना हो। कप के 4 नट होते हैं जी, चारे लगते हैं 4 बोल्ट होते हैं जी, नट नहीं होते, सॉरी, एक्सट्रीमली सॉरी। वो क्या वो किससे खाते हैं मन अंदर और ये जो है कप के 4 नट लगाने के बाद इसके ऊपर टायर कस दिए जाएंगे जी। टायर फिर कभी कसेंगे जी। और आज ये शो का ख़त्म वक्त हो गया जी ख़त्म। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। खुदा पामान, अल्लाह हाफिज़।